ବହି ସାହିତ୍ୟ ସିନ୍ଧୁର କବିତା ପାଇକ ବଧୂର ଉଦ୍ବୋଧନ, ଯାହାର କବି ହେଉଛନ୍ତି କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ତ୍ରିପାଠୀ। ତେବେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ତ୍ରିପାଠୀ 1911 ମସିହାରେ ଜନ୍ମଲାଭ କରିଥିଲେ ଏବଂ 1997 ମସିହାରେ ତିରୋଧାନ ତାଙ୍କର। ତେବେ ତାଙ୍କର ପ୍ରତ୍ୟେକଟି କବିତାରେ ଭରି ରହିଛି ଆବେଗ। ଆବେଗ ଭରା କବିତା ଗୁଡ଼ିଏ ସେ ଅର୍ପଣ କରିଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟକୁ। ତେବେ ତାଙ୍କ ଲେଖା ସମୂହ ଓଡ଼ିଆ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ଐତିହ୍ୟକୁ ନେଇ ସମୃଦ୍ଧ ଏବଂ ପରମ୍ପରାକୁ ମଧ୍ୟ ସେ ଛାଡ଼ି ନାହାନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସାହିତ୍ୟରେ ସେ ରୂପ ଦେଇଛନ୍ତି। ତେବେ ସହଜ ଆଉ ସରଳ ଭାଷାରେ ଏବଂ ସୁନ୍ଦର ଛନ୍ଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଭଙ୍ଗୀରେ ରଚିତ ତାଙ୍କ କବିତା ଗୁଡ଼ିକ ଅତ୍ୟନ୍ତ ମନୋଜ୍ଞ ଏବଂ ହୃଦୟସ୍ପର୍ଶୀ। ତେବେ ତାଙ୍କ କବିତା ଗୁଡ଼ିକ ଅନେକାଂଶରେ ଉଦ୍ବୋଧନମୂଳକ। ତାଙ୍କ କବିତା ପଢ଼ିଲା ବେଳେ ଲାଗେ ସତେ ଯେମିତି ସେ ଉଦ୍ବୋଧନ ଦେଉଛନ୍ତି, ଆହ୍ୱାନ କରୁଛନ୍ତି, ଏବଂ ପାଠକ ଶୁଣିଲା ବେଳେ ସେ ଶିହରି ଉଠେ ଏବଂ ଜାତୀୟତା ବୋଧ ତା ମନ ଭିତରେ ସଞ୍ଚାରିତ ହୁଏ। ତେବେ ତାଙ୍କ କବିତାମାନଙ୍କ ଭିତରେ ରହିଛନ୍ତି ଅଗ୍ନିଶଙ୍ଖ, ଆହୁତି, ମାଟି ଦୀପ, ଦିଗ୍ବଳୟ ଇତ୍ୟାଦି ତାଙ୍କର କେତୋଟି ବିଶିଷ୍ଟ ରଚନା। ତେବେ ଆଜି ଆମେ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ କବିତାଟି ପଢ଼ିବା ପାଇକ ବଧୂର ଉଦ୍ବୋଧନ, ତାହା ତାଙ୍କର ଏକ ଦୀର୍ଘ କବିତା ପାଇକ ବଧୂର ଉଦ୍ବୋଧନର ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ଅଂଶ। ତେବେ ଏ କବିତାଟି ହେଉଛି ଗୋଟିଏ ଦୀର୍ଘ କବିତା, ତାର ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ଅଂଶ ଏଇଠି ଉଦ୍ଧାର କରାଯାଇଛି, ତାହା ଆମେ ଆଜି ପଢ଼ିବା। ତେବେ ଏ କବିତାରେ ଉତ୍କଳର ଶୌର୍ଯ୍ୟ ଓ ସାମରିକ ବିଭବର ହୃଦୟସ୍ପର୍ଶୀ ଚିତ୍ର ସେ ଆଙ୍କିଛନ୍ତି ଏହି କବିତାରେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ତ୍ରିପାଠୀ। ଓଡ଼ିଶାର ପାଇକମାନଙ୍କର ବୀରତ୍ୱର କାହାଣୀ ଏବଂ ପାଇକ ବଧୂମାନଙ୍କର ସାହସିକତା ସେ ଏଥିରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି। କେବଳ ପାଇକମାନେ ଯେ ସାହସ, ତାହା ସେ କହିନାହାନ୍ତି। ସେ କହୁଛନ୍ତି ପାଇକମାନେ ଯେତେ ବୀର, ସେତେ ସାହସୀ ପାଇକ ବଧୂମାନେ, କାରଣ ସେଇମାନେ ହିଁ ତାଙ୍କ ନିଜ ସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ, ନିଜ ପତିମାନଙ୍କୁ, ସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ ସଜେଇ, ବୀର ବେଶରେ ସଜେଇ ରଣକ୍ଷେତ୍ରକୁ ପଠାନ୍ତି ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ। ତେବେ ନିଜ ସ୍ୱାମୀକୁ ଯେତେବେଳେ ଜଣେ ବୀର ରୂପରେ ସଜେଇ, ବୀର ବେଶରେ ସଜେଇ ତାଙ୍କୁ ବନ୍ଦାପନା କରି ତାଙ୍କୁ ଯୁଦ୍ଧ କ୍ଷେତ୍ରକୁ ପଠାଉଛି, ତେବେ ସେ ନାରୀ କେତେ ସାହସୀ ନ ହେଇଥିବ। ତେବେ କେବଳ ସେ ନାରୀ ନୁହେଁ, ସିଏ କେବଳ ଯୁଦ୍ଧକ୍ଷେତ୍ରକୁ ପଠାଏ ନାହିଁ, ସେ ଯୁଦ୍ଧକ୍ଷେତ୍ରକୁ ପଠାଇକି ସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେବା ପାଇଁ କହିଥାଏ ଯେ ତୁମେ ସେଇଦିନ ଘରକୁ ଫେରିବ ଯେଉଁଦିନ ତୁମେ ଜିତିକିରି ଫେରିବ, ଏବଂ ତୁମେ ଫେରିଲେ ମୁଁ ତୁମକୁ ପାଛୋଟି ନେବି, ଅତ୍ୟନ୍ତ ସ୍ନେହ ଆଦରରେ ମୁଁ ତୁମକୁ ପାଛୋଟି ନେବି ବୋଲି ପାଇକ ବଧୂ ଏକଥା ବି କହିପାରେ। ତେବେ ପାଇକ ବଧୂ, ପାଇକ ଯେତିକି ବୀର ନୁହେଁ, ପାଇକ ବଧୂ ମଧ୍ୟ ତା'ଠାରୁ ଅଧିକ କେତେ ଗୁଣରେ ଅଧିକ ସାହସୀ, ତାହା ଏହି କବିତାରେ ସେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି, ଉପସ୍ଥାପନ କରିଛନ୍ତି। ତେବେ ଦେଖିବା ପାଇକମାନଙ୍କର ବୀରତ୍ୱର କାହାଣୀ ଆମେ ଆଜି ଏଥିରେ ପଢ଼ିବା, ଓଡ଼ିଆ ପାଇକମାନଙ୍କର ବୀରତ୍ୱର କାହାଣୀ ଏବଂ ପାଇକ ବଧୂମାନଙ୍କର ସାହସିକତାର ସୀମା ଆମେ ଆଜି ମାପିବା ଏହି କବିତାରେ। ତେବେ ଜନ୍ମଭୂମିର ରକ୍ଷା ପାଇଁ ନାରୀର ମହନୀୟ ଭୂମିକା ମଧ୍ୟ ରହିଛି। ଜନ୍ମଭୂମିର ରକ୍ଷା ପାଇଁ, ଜନ୍ମଭୂମିର ସ୍ୱାଧୀନତା ଫେରାଇ ଆଣିବା ପାଇଁ ନାରୀର ମଧ୍ୟ ଭୂମିକା ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ, ତାହା ମଧ୍ୟ ଅନେକାଂଶରେ ଏହି କବିତାରେ ପ୍ରମାଣିତ ହୋଇଛି। ହେଲା, ନିଜ ଜୀବନକୁ ଉତ୍ସର୍ଗ କରିବାର ଯେଉଁ ପ୍ରେରଣା, ତାହା ମଧ୍ୟ ନାରୀ ଭିତରେ ବି ଆସିପାରେ, ତାହା ଆମେ ଏହି କବିତାରେ ଦେଖିବା। ହେଲା, ଦେଶ ପାଇଁ, ଜାତି ପାଇଁ ନିଜ ସ୍ୱାମୀକୁ କ'ଣ ଯୁଦ୍ଧ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବଳି ଦେବା ପାଇଁ, ନିଜ ଆତ୍ମବଳି ଦେବା ପାଇଁ ଯିଏ ଆହ୍ୱାନ କରିଥାଇ କରିପାରେ, ସେଭଳି ବୀର ନାରୀର ଭୂମି ହେଉଛି ଏଇ ଉତ୍କଳ ଭୂମି। ତେବେ ଦେଖିବା କବିତାରେ କବି କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି। ଏଇ ଦୁର୍ଗ, ଏଇ ବନ, ଏ ନୀଳ ପ୍ରାନ୍ତର ପଡ଼ିଅଛି ଶ୍ମଶାନ ପରି, ନାହିଁ ସେ ପାଇକ ବାଦ୍ୟ ରଣସିଂହା, ନାହାନ୍ତି ସେ ଜୋର୍ଧ୍ରୁବେଶ ଧରି ଖଣ୍ଡାୟତ ବୀର। କବି ମନେ ପକାଉଛନ୍ତି, ପାଇକମାନଙ୍କୁ ମନେ ପକାଉଛନ୍ତି। ସେ କହୁଛନ୍ତି ଏଇ ଦୁର୍ଗ ଅଛି, ଏଇ ଦୁର୍ଗ ଆଜି ବି ଅଛି, ଏଇ ବନ ଆଜି ବି ଅଛି ମୋ ମାତୃଭୂମିରେ, ଏ ଦୁର୍ଗ
ए राजदुर्ग एबे भी अच्छी, ए वन अच्छी, ए नील प्रांतर भी अच्छी, ए नील प्रांतर भी अच्छी पड़ी अच्छी शमशान पर समस्ते अच्छा किंतु समस्ते शमशान पर पड़ी मशाणी भली पड़ी रही है निशब्द सुनसान चुपचाप सबुआड़े सबुआड़े निशब्द है शमशान पर पड़ी अच्छे ना से पाइक बाद्य रणसिंगा आउ से पाइक बाद्य ना रणसिंगा रणसिंगा हूँ कौन गोटे पाइक मानक जो बाद्यटा बाजे से माने जो बाद्य बजे कि युद्ध करने को जाती पाइक मैने से बाद्यर ना हूँ रणसिंगा है रणसिंगा बाजिला आम कहना रणसिंगा बाजिला युद्ध को से बाहर तो युद्ध को गला बेले से माने जो बाद्य बजाती कहती रणसिंगा ना से पाइक बाद्य रणसिंगा पाइक मानक बाद्य रणसिंगा आ नाही नहांती से जोरध्रु बेश धरी योद्धार बेश धारण करथिबा से पाइक माने मध्य आज आउ नहांती बोली कवि कहुछंती जे सेई योद्धा बेश धारण करथिबा सेई पाइक माने मध्य आउ नहांती खंडायत वीर से खंडायत वीर माने आउ नहांती तुम्हें जानथिबो खंडायत जो माने करंते से माने खंडायत राजांक पाखरे जो माने खंडा आयत्त करंती अर्थात खंडा धरी जो माने युद्ध करंती हला खंडार जो माने युद्ध करंती से माने खंडायत हला से कहते खंडायत वीर आउ नहांती फुटे नहीं तोप बंधुक छुटे नहीं लक्ष लक्ष तीर आउ एठी बंधुक फुटुनी आउ एठी तोप फुटुनी आउ एठी लक्ष लक्ष तीर भी छुटुनी लक्ष लक्ष तीर आउ एठी छुटुनी टप टप चले नहीं घोड़ा आउ एठी घोड़ा भी चलुनी टप टप आउ घोड़ा भी एठी चलु नहंती समीरण बही जाए नीरवे गुंजरी आउ एठी कौन अच्छी एबे ना समीरण पवन एबे चुपचाप गुंजरण करी चली जाउछे चुपचाप शब्द करी टिके टिके शब्द करी कि समीरण चली जाउछे पवन अल्प टिके टिके शब्द करी से चुपचाप गुंजरण करी चुपचाप चली जाउछे हला आगुरु युद्धर से युद्ध योद्धा मानकर से शब्द शुभी जाऊला प्रकम्पित होता युद्धभूमि प्रकम्पित हो जाऊला योद्धा मानकर शब्द रे रण हुंकार रे से मानकर रण हुंकार रे ए युद्ध क्षेत्र प्रकम्पित होता किंतु आज सेठी कौन है आज से युद्धभूमि आज से युद्ध क्षेत्र में समीरण चुपचाप गुंजरण कर चली जाऊँ नीरवे नीरव गुंजरण कर चली जाऊँ बुलंती स्वापद कूल हो जोड़ा जोड़ा जंगली पशु माने सेठी जोड़ा जोड़ा ही बुलुछंती है कौन हिंस्र जंतु माने जंगली हिंस्र जंतु माने सेठी जोड़ा जोड़ा हो कि बुलुछंती कोठी सही युद्ध क्षेत्र रे एई वीर माटी से कहते ये मटी आउ नहांती हिंस्र माने बुलिले आउ योद्धा मानकर देखा ना आउ योद्धा माने नहांती ये मटी ए उत्कल मटी आउ योद्धा माने देखा जाउ नहांती एई वीर माटी ए उत्कल माटी ए वीर माटी चाहिले निमिषे जार रक्त जाए ताती निमिष के चाहिदेले जार रक्त ताती जाए से माने एमिती वीर योद्धा जे ए ओडिया पुओ ओडिया माटी रो संतान एमिती वीर एवं योद्धा जे निमिष के चाहिदेले अल्प समय चाहिदेले खाली से माने कोन से मानकर रक्त ताती जाए निमिषे चाहिदेले भी तांकर रक्त ताती जाए हला रही अछि पड़ी आज पड़ी रही मो मातृभूमि आज पड़ी रही अतीतर लक्ष्य वीर गाथा बुकु तले धरी ता छाती तले अतीतर वीर गाथा वीर वीरत्वर कहानी गुड़ी को चापी धरिकी ता बक्ष रे से आज पड़ी रही से केवल अतीतर कथा मन पकाउछि अतीतर कहानी मन पकाउछि अतीतर वीर माने किभलि भाबरे शत्रु मानंकु धराशायी करूथिले शत्रु मानंकु बद्ध करुथिले शत्रु मानकु दमन करुथिले एवं कौन सामना करुथिले से दृश्य से गुड़िक तांकु आज खाली कहानी परी अतीतर गाथा है कि तांको छाती तले चापी है रही हला से कहते आज मो मातृभूमि पड़ी रही आज मो मातृभूमि पड़ी रही से छाती तले चापी रखी तार अतीतर कहानी केवल तार अतीतर कहानी गुड़िक तेबे कह कह हे वन प्रांतर तापरे उत्कलर वन प्रांतर को प्रश्न करिछंती कवि उत्कलर वन
प्रांतर ए सब को दिगंत को से विभिन्न प्रांतर को प्रश्न करुछंती कह कथा समर प्रांगण युद्ध क्षेत्र को मध्य पचारुछंती कथा कह हे समर क्षेत्र तू कथा कह कह कथा भग्न दुर्गशिला हला भांगी जाइथिबा जो दुर्ग जो बड़ बड़ राजा मानकर सब जो दुर्ग रही से जो आज भग्न अवस्था अच्छी सब भांगिबाकु आसिलानी भग्न अवस्था को आसीगलानी से जो भंगा भंगा पथर गुड़िक सब रही भंगा दुर्ग गुड़ाकर पथर सब भंगा होकर पड़ी ताकू कवि पचारुछंती कह कथा भग्न दुर्गशिला भांगी जाइथिबा दुर्गर पथर कह कह कथा शैल कानन हे पर्वत माने हे जंगल समस्ते कथा कुह मातृभूमिर जयगान कर मातृभूमिर वीरत्वर कथा मने पकाओ समस्ते कथा कुह केमते से खंडायत बधु रणसिंगा बजाई बजाई वीर बेशे समर प्रांगणे आणिला ता स्वामी रे सजाई कहुछंती तू कथा कह कवि पचारुछंती कहा को जे हे बन हे प्रांतर हे समर प्रांगण तुम्हें कथा कह तुम्हें कह दुर्ग भग्न दुर्गशिला कह शैल कानन पहाड़ बण समस्ते कथा कह आह कि अतीतर किभली भाव स्वामी मान पाइक बधु माने माने पाइक मानकर वीर पाइक मानकर पत्नी माने तांको स्त्री माने किभली भाबरे पाइक मानंकु वीर बेसरे सजेई कि युद्ध क्षेत्र रे आसिकी छाडुथिले युद्ध करिबा पई हला से कहचन जे केमनते से खंडायत बधु केमिति खंडायत बधु माने रणसिंगा बजाई बजाई कि आसिथिले हला तांको स्वामी मानंकु उत्साहित करिया पई युद्ध रे विजय प्राप्त करिबा पई तांको स्वामी मानंकु से उत्साहित करथिले केमिति उत्साहित करथिले ना रणसिंगा बजाई बजाई रणसिंगा बजाई बजाई तांको युद्ध क्षेत्र को लेकिन आसुले हला वीर बेशे समर प्रांगण वीर बेशे सजाई कि आणुले स्वामी मानक पाइक बधु मैने हृदय भितर से साहसी एत दृढ़ मना जे से निज स्वामी मानक सजाई कि वीर बेशे सजाई कि युद्ध क्षेत्र को लेकिन आसुले युद्ध करने हला वीर बेशे समर प्रांगणे आणिला ता स्वामी रे सजाई ता स्वामी मानक से माने सजाई कि आणुले तू कह से कहानी कह हे बन हे पहाड़ हे प्रांतर माने तुम्हें माने कह पाइक बधु माने केते साहसी थिले हला से माने किभली भाबरे तांको स्वामी मानक उद्बोधन देउथिले युद्ध करिबा पई शत्रु को हरेबा पई विजय लाभ करिबा पई करे देला तीक्ष्ण तरबार भाले देला विजय सिंदूर हला से केमती तांको स्वामी मानक सजाऊथिले ना करे देला तीक्ष्ण तरबार कर माने कण हाथ हाथ रे देला तीक्ष्ण तरबार पूरा धार धार थिबा तीक्ष्ण तीक्ष्ण धारुआ धारुआ तरबार कण खंडा धारुआ खंडा ता स्वामी हाथ रे धरे देथिला भाले देला विजय सिंदूर मथारे विजय सिंदूर से देथिला सरमुणा बांधिला चरमे हला अंटारे सरमुणा बांधिला जोठी तुम्हें देखि जो सरमुणा थाए पछपटे थाए से भितर सर बाहर करा जाए सर सर एमती बाहर करी मरा जाए से जो रखा जाए सर ता कहते सरमुणा हला चरमे अंटारे तार सरमुणा बांधि एवं आरक दीप्त धनुसर एवं गोटे हाथ में गोटे पटे से सरमुणा बांधि आरपट हाथ में से धरीला कौन दीप्त धनुसर उज्ज्वलित चकचक करुवा धनुर सर ता स्वामी को से धरई केमते से वीर्यवती बाला कंठ तटु देला हुळहुळी केमते से साहसी नारी वीर्यवती माने कौन साहसी केमिति से साहसी नारी से पाइक बधु केते साहस्र सहित से हुळहुळी देला हुळहुळी देला बंदाइला स्वामी रे सोहागे अति सरागरे अति स्नेहरे अति श्रद्धारे से ता स्वामी को बंदे कि युद्ध क्षेत्र को पठेला जाओ दर्पे युद्ध कर बोली एवं कहिला दर्पर सहित से ता स्वामी को कहिथिला जाओ दर्पर सहित जाओ एवं युद्ध कर बोली कहिथिला मंदारर माली माली बक्ष पटे मंदारर माला बक्ष पटे लंबाइला आदर जतने हला ता स्वामीर बक्षरे बेकरे मंदार माळ पिंधेई देथिला हला मंदारर माळ ता स्वामीर बेकरे पिंधेई देथिला पाइक बधु लंबाइला आदर जतने गाइला से समर संगीत मेघमंद्रे कुटीर प्रांगणे
हैला मेघ मंद्रे मेघ बर्षिला भली जो मेघर मंद्र ध्वनि रे मेघ बर्षिला बर्षिवार जो मंद्र ध्वनि सहित से ध्वनि भली से समर संगीत गान कला समर संगीत गान करी ता स्वामी को युद्ध क्षेत्र को विदाय देछि युद्ध क्षेत्र को जीवा पाई से प्रेरणा प्रेरित करछि युद्ध क्षेत्र को प्रेरित करछि एवं तांकु कोन विदाय देछि युद्ध क्षेत्र को जीवा पाई जीवापाई एवं गला बेले कौन कहेछि जीवापाई हब रण प्रांगणे जीवापाई हब वीर मारिबाकू हब लक्ष्य सैनी फोपाड़ी लक्ष्य तीर है स्वामी को से कौन कहेछि पाइक बधु ता स्वामी को कौन कहेछि कहेछि जीवापाई हब रण क्षेत्र को तुमको जीवाकू हेब हे पाइक वीर तुमको युद्ध क्षेत्र को जीवाकू हब मारिबाकू हब लक्ष लक्ष सैन्य हैला शत्रु लक्ष लक्ष शत्रु मानकर लक्ष लक्ष सैन्य को तुमको मारिबाकू हेब फोपाड़ी लक्ष तीर लक्ष लक्ष तीर फोपाड़ी की तुमको तांको शत्रु सैन्य को मारिबाकू हेब हैला तरुणी बक्ष लागी प्रियतम जन्म नुहे तब एवं कहिसंती जे तरुणी बक्ष रे तुमे कौन बक्ष आलिंगन करिबा पई केवल स्त्री बा पत्नी रो बक्ष रे आलिंगन करिबा पई तुमरो जन्म नुहे हे वीर हे पाइक वीर तरुणी बक्ष लागी प्रियतम तुमरो जन्म नुहे तुमे जन्म हेन केवल तरुणी बक्ष रे निद्रा जीवा पई हैला जन्मभूमि मंगल लगी जीवन देवाक जन्मभूमि मंगल पर तुमको जीवन देवाक एक निजे कही पाइक बधु है पाइक बधु मैने पाइक मान स्वामी मान उद्बोधन दे तुमको जन्मभूमि लगी जीवन देवाक जाओ वीर दर्पर जाओ युद्ध कर लक्ष लक्ष सैन्य को लक्ष लक्ष तीर फोपाड़ी हत्या कर शत्रु सैन्य को हत्या कर एवं मन रख नारी बक्ष तुम जन्म नुहे नारीर बक्ष निद्रागत होगापी तुम बा आराम करने तुम जन्म नुहे जन्मभूमि मंगल पर जाओ जीवन दियो ए जीवन जदि तुम जन्मभूमि मंगल कार्य लगिपरला ताहेले सबुठारु अधिक खुशी पाइक बधु मैने तेबे सतेक सैन्य साथे रण करी विजय लक्ष्मी बरी सत सत सैन्य मानक सहित युद्ध करी तुम्हें विजय लक्ष्मी वरण करिब विजय रूपक लक्ष्मी को वरण करी हैला तुम्हें सत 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 सैन्य मानक सहित शत्रु सैन्य सहित युद्ध करी विजय लक्ष्मी वरण करी अर्थात विजय प्राप्त करी आसीब जेदिन कोटि गौरवे नेबी मु आदर करी हैला जो दिन तुम्हें विजय होई फेरिबो शत्रु सैन्य को नाश करी तुम्हें विजय लक्ष्मी वरण करिबो तुम्हें विजय जीतिकी फेरिबो सेई दिन मु तुमको आदर रे पाछोटी नेबी एभली साहस थिला बाइक बधु मानकर हृदय रे हैला से माने एते साहसी थिले जे पति को से भली भाबरे कहिथिले एमिति मध्ये कहिथिले जे जो दिन तुम्हें सत सत शत्रु सैन्य को युद्ध रे परास्त करी विजय होई फेरिबो सेई दिन मु तुमको आदर नेबी स्नेहरे एवं कोटि गौरवे गौरवर सहित कोटि गौरवर सहित मु तुमको सेई दिन आदर करिनेबी बोली पाइक बधु उद्बोधन देछि उद्बोधन देछंती पाइक बधु माने आगे बाजुथिबो एवं केमिति तुम्हें फेरिबो ना आगे बाजुथिबो संग्राम बाजा पछे आसुथिबो तुम्हें जेतेबेले विजय प्राप्त होइकि फेरुथिबो आगे आगे तुम आगे आसुथिबो संग्रामर बाजा तुम आगे संग्रामर बाजा बाजुथिबो एवं तुम्हें पछे पछे आसुथिबो मु गर्व अनुभव करुथिबि पाइक बधु कहुछि मु जेतेबेले तुमको सेतेबेले देखिबि पाइ मु सेतेबेले गर्व अनुभव करिबि आगे आगे बाजुथिबो संग्राम बाजा आगे रे संग्राम बाजा बाजुथिबो एवं पछे पछे तुम्हें आसुथिबो विजय केतन हाते धरिथिबो देखिबि नयन कणे तुम्हें विजयर पताका हाते रे धरिथिबो तुम्हें विजयर केतन हाते रे धरिकि उड़े उड़े आसुथिबो विजयर पताका तुम हाते रे देखिकि मु आखिर कणरु जेतेबेले तुमको देखिदेबि सेतेबेले मु मो छाती गौरवरे गर्वरे फाटि पड़िबो
बोली पाइक बधु उद्बोधन देखते कहते विजय केतन हाथ में धरिकी तुम्हें जोबले आसुथ तुम आगे आगे संग्राम बाजा बाजु तुम्हें पछे पछे विजय केतन धरी आसुथ तुमको देखिले मो आखिर कणरु मो चक्षुर कणरु तुमको देखिले मो गर्वे फाटी पड़ुवि मो हृदय गर्वे फाटी पड़ुव बंदाई ने कुटीर कुटीर सोहागे पद वंदना कर सदिन तुम पाद मु पूजा करी से दिन तुम पद वंदना कर मु तुमको कुटीर को अति सहरागरे अति सुहागरे मु तुमको पाछोटी नेबी आदर सहित तुम तुम पद वंदना करी मु तुमको कुटीर को घर को पाछोटी नेबी तापरे चाल प्रियतम समर क्षेत्रे बक्षे अनल भरी तुम बक्षरे तुम छाती रे निया नहीं कि तुम तुम हृदय रे निया नहीं कि बक्षे अनल अनल माने कौन निया बन्ही तुम बक्षरे वीरत्वर बन्ही जलई चल हे वीर समर क्षेत्र को जाओ तुम्हें युद्ध करिबो समर क्षेत्र को जाओ युद्ध कर एवं तुम्हें जो दिन विजय प्राप्त होई फेरिबो तुम आगे आगे संग्राम रा बाजा बाजुथिबो तुम्हें पछे पछे विजय केतन धरी आसुथिबो से दिन तुमको जेतेबेले मु देखिबि सेतेबेले गर्वरे मो छाती फाटी पड़िबो मु गर्वरे गर्वर सहित तुम पद वंदना करी तुमको अति सरागरे अति स्नेहरे अति आदरर सहित मु कुटीर को पाछोटी नेबी मो कुटीर को मो घर भितर को पाछोटी नेबी बोली पाइक बधु उद्बोधन देछि एवं तेबे एबे तुम हृदय रे बन्ही शिखा नहीं वीरत्वर बन्ही जलाई तुम हृदय रे तुम्हें चल समर क्षेत्र को चल हे पाइक वीर जाओ युद्ध क्षेत्र को जाओ तेबे एहा थिला पाइक बधु मानंकर उद्बोधन पाइक मानंकु एभली भाबरे से माने वीर बेसरे सजेई युद्ध क्षेत्र को पठौथिले ये होची सेई माटी ए उत्कल माटी होची पाइक मानंकर माटी ए वीर योद्धांकर माटी जोठी केवल पाइक माने वीर योद्धा बा साहसी नथिले पाइक बधु माने मध्य कौनसी साहसिकतार कम साहसिकतार किसी कम प्रदर्शन करी सेमाने भी हृदय भितर अति साहसी एवं दृढ़ मना थिले तबे मु आशा करुछि पाइक बधुर उद्बोधन कविताटी तुम्हें संपूर्ण भाव भल भाव बुझिपारिथिबो जदि तथापि किसी अबुझा रहिला मते निश्चय मेसेज करिबो धन्यवाद।